तो गाइज़ मैंने अपनी मुर्गी को खुड्डे में बंद कर दिया है, वो अंडा दे रही है इस वजह से। और यार मेरे मुर्गे का रिएक्शन चेक करो। और मैं जैसे ही अपना हाथ इसके सामने कर रहा हूँ तो ये मुझे काट रहा है। जब मुर्गी इसके साथ होती है तो ये मुझे नहीं काटता। अभी फ़िलहाल के लिए तो यार मेरी मुर्गी अंडे दे रही है। जब वो कड़क होगी उसको मैं अंडों पर बिठाऊंगा तो यार इस मुर्गे का क्या होगा। ये तो मुर्गी के बिना रह ही नहीं पाता। क्या इसके लिए यार एक और मुर्गी लेकर आऊं या नहीं, मुझे यार कमेंट सेक्शन में बता देना आप। जब मेरी मुर्गी अंडों पर बैठेगी तो यार इसका गुजारा कैसे होगा वो तो मुझे नहीं पता। वो फिर यार बाद में डिसाइड करना पड़ेगा, इसके लिए शायद और मुर्गी लानी पड़ेगी।